हाय गाइस जोहार आज आम आमर गाँव चुचरावाटार जेन नाला के सफा कर तो इ नाला ने एतकी पड़ी जेन बियर बोतल और जेन एसी बोतल जेन कहना बहुत दुर्घटना पड़ी है तो जेन मैंने भी एंता एसी बियर पीछन तो से दयाकर अनुरोध है जे मैंने नाले और नदी नाला नहीं फेंकवा कथा नहीं चुपा कथा कहीं कि आम यहाँ जेन नाला सफा करते से नाला नहीं बहुत मैक्सिमम एक ट्रिप से बहुत हवा जेन बियर बोतल खाली तो देखी पारे जनता नाला सफा चलो इटा अड्डा है।